सो ये आ गया आपका 2 गर्मा गर्म टोस्ट। अब मैं इसको, ओ बहुत ही हॉट है ये। अभी मैं देखती हूँ 4 ब्राउनिंग, अभी ये कैसे क्रिस्पी बना ये मैं आपको दिखाती हूँ। ओह ये तो बहुत ही क्रिस्पी बन रहा है। चट जल्दी 2 टोस्ट बनाने के लिए आपको एक अच्छा सा टोस्टर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सो अगर आप रेगुलर यूज़ के लिए एक टोस्टर खरीदने के लिए सोच रहे हो तो पिजन का ये टोस्टर आप अपने लिए खरीद सकते हो। सो गाइज आज मैं आप लोगों के सामने लेकर आई हूँ पिजन पॉपअप टोस्टर को। गाइस देखिए ये है पिजन पॉपअप टोस्टर। ये दिखने में कुछ ऐसा है जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है, मुझे तो बहुत ही अच्छा लग रहा है ये दिखने में। और अगर आप इसको किचन पर रखोगे तो किचन ऑटोमेटिकली डेकोरेट भी हो जाएगा। इसके साथ किचन अच्छे से आप डेकोरेट कर सकते हो। इसको दिखने में बहुत ही ग्लॉसी लग रहा है। और ये पिजन पॉपअप टोस्टर है। यहाँ पर देखो इसका जो बॉक्स है ये पिजन पॉपअप टोस्टर है। इसको मैंने अमेज़ॉन से परचेज़ किया। इसका प्राइस आ रहा है 1500 और अमेज़ॉन पे ऐसे तो बहुत सारे ऑफ़र चलता है। अगर आप आपको कुछ भी ऑफ़र मिल जाए इसके ऊपर तो आपको इसके ऊपर प्राइस भी बहुत ही बढ़िया मिल रहा है। इस बॉक्स के ऊपर पिजन का लोगो भी लगा हुआ है और यहाँ पर देखो पिजन पॉपअप टोस्टर ये भी लिखा हुआ है। ये पिजन पॉपअप टोस्टर है। ये टोस्टर के ऊपर आपको 1 ईयर का वारंटी मिल रहा है। अगर 1 ईयर के अंदर कुछ भी हो जाए तो आप इसको एक्सचेंज भी कर सकते हो। ये जो कि बहुत ही अच्छी एक बात है। यहाँ पर आपको 1 ईयर का वारंटी मिल रहा है। ज़्यादा से ज़्यादा टोस्टर के ऊपर आपको वारंटी देखने को नहीं मिल रहा है। अगर आप कुछ भी मार्केट से नॉर्मल मार्केट से अगर आप कुछ भी टोस्टर खरीद लो, अगर वो अच्छे कंपनी से ना हो तो आपको ये नॉर्मली ये वारंटी देखने को नहीं मिलेगा। पर पिजन के ऊपर आपको 1 ईयर का वारंटी मिल रहा है। ये बहुत ही अच्छी एक बात है। और इसका पावर कंज्यूम्शन है 700 वाट, जो कि और भी एक अच्छी बात है क्योंकि इसके साथ इलेक्ट्रिसिटी बिल भी आपको बहुत ही कम आएगा। आप अगर इसको रेगुलर यूज़ करोगे तभी इलेक्ट्रिसिटी बिल बहुत ज़्यादा आपको नहीं आएगा, बहुत ही कम आएगा इसके साथ। और ये जो पिजन का जो टोस्टर है ये 2 कलर पर अवेलेबल है मार्केट पर। एक है वाइट और दूसरा है ब्लैक। आप जिसको चाहो आप उसको खरीद सकते हो। ब्लैक और वाइट दोनों ही दिखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। इसका जो ऊपर का जो बॉडी है ये प्लास्टिक बॉडी है जो कि गुड क्वालिटी प्लास्टिक से बनाया हुआ है। ABS प्लास्टिक है ये और दिखने में भी बहुत ही ग्लॉसी है। इसका ऊपर का जो पोर्शन आ रहा है देखो ये कुछ इस टाइप से दिखता है। और यहाँ पर आप दोनों ब्रेड का दोनों स्लाइस आप एक साथ टोस्ट कर सकते हो। यहाँ पर 2 स्लाइस आप दे के आप ये नॉब को आप सिलेक्ट करके आप इसको ऑटोमेटिकली छोड़ सकते हो क्योंकि ये प्रिपेयर होने के बाद ये ऑटोमेटिकली ये जो पॉपअप डिस्चार्ज है ये ऑटोमेटिकली डिस्चार्ज हो जाएगा। और यहाँ पर आपको एक कैंसिल बटन भी दिख रहा है। यहाँ पर देखो एक कैंसिल बटन है। यहाँ पर अगर आप टोस्ट होने के वक्त पे बीच पर कभी भी आप इसको कैंसिल करना चाहोगे तो आप इस कैंसिल बटन को प्रेस करके आप इसको इजीली कैंसिल कर सकते हो। इसको कैंसिल करना भी बहुत ही इजी है। और आप यहाँ पर टोस्ट मतलब स्लाइस डाल के आप दूसरे काम पर भी जा सकते हो। कोई कुछ और काम भी आप कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक डिस्चार्ज का फैसिलिटीज़ मिल रहा है। ये ख़त्म होने के बाद ये ऑटोमेटिकली डिस्चार्ज होकर रह जाएगा। कोई भी मतलब आपका स्लाइस बर्न नहीं हो जाएगा, ये ऑटोमेटिकली डिस्चार्ज होकर रह जाएगा। इसका जो स्पेस है ये जो टोस्टर है इसको क्लीन करना, इसको मेंटेन करना बहुत ही इजी है। आप अगर इसका ऊपर का जो सरफेस है इसको अगर क्लीन क्लॉथ से आप ढक के रखोगे तो ये क्लीन होके रह जाएगा आपका। और यहाँ पर देखो इसका जो बॉडी है यहाँ पर इसके ऊपर भी यहाँ पर भी आपको पिजन का लोगो दिख रहा है। और इसका जो बैक का जो साइड है ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। यहाँ पर भी आपको पिजन का लोगो दिखने को मिल जाएगा। और इसके साथ साथ यहाँ इसका मैन्युफैक्चरिंग डेट आ रहा है। इसका मॉडल नंबर भी यहाँ पर लिखा हुआ है। सो गाइज इसका जो बैक का जो साइज़ है, बैक का जो साइड है वो दिखने में कुछ इस तरह से लग रहा है।
इसको यूज़ करना बहुत ही इजी है, क्वाइट यूज़र फ्रेंडली है, कोई भी इसको बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हो। जो लोग मतलब गैस से डरते हो, फायर से जो लोग कंफर्टेबल नहीं हो, उन लोगों के लिए इस टोस्टर के साथ 2 टोस्ट बनाना बहुत ही इजी है। अगर कोई भी सिंगल रहता है, कोई भी स्टडी की वजह से या वर्किंग की वजह से, जॉब की वजह से फैमिली से दूर रहता है, उन लोगों के लिए भी ये टोस्टर बहुत ही काम का है, क्योंकि इसके साथ बहुत जल्दी वो 2 टोस्ट बहुत जल्दी इजीली बना सकते हैं। और इसका पावर कॉर्ड को देखो, इस पावर कॉर्ड का लेंथ ज़्यादा नहीं है। ये आपको पावर कॉर्ड का जो लेंथ मिल रहा है, ये छोटा वाला ही मिल रहा है। अगर आप किचन पे कहीं पर भी इसको सेट करना चाहते हो तो इस लेंथ के हिसाब से आप सेट कर सकते हो। इस लेंथ को अगर पहले आप देख लो, उसके बाद आप इसको सेट कर सकते हो। और अगर आप इसको चाहो तो एक्सटेंशन लगा के भी आप इसको किचन पर कहीं पर भी सेट कर सकते हो। ये ऑप्शन भी आपके पास है, क्योंकि कि यहाँ पर इसको आप मतलब एक्सटेंशन लगा के आप इसको किचन पर कहीं पर भी सेट कर दो। यहाँ पर जो 7 लेयर बाउंडिंग कंट्रोल नॉब है, इसको सिलेक्ट करना बहुत ही इजी है। ये एकदम नॉब जैसा है, इसको रोटेट करने से ये सिलेक्ट हो जाता है। यहाँ पर 1 to 7 तक आपका ऑप्शन है, 1 2 3 4 5 6 करके 7 तक ऑप्शन है। और यहाँ पर ये नॉब के ऊपर आपका एक इंडिकेटर भी आपको दिखने को मिल रहा है। सो गाइस, ये इंडिकेटर को आप उस नंबर पे आके सिलेक्ट कर दो जहाँ पर आप सिलेक्ट करना चाहते हो 1 to 7 के अंदर। सो उस हिसाब से ये सिलेक्ट हो जाएगा। ये सिलेक्ट करना बहुत ही इजी है, कोई भी बहुत इजीली इसको सिलेक्ट कर सकते हो, सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर देखो एक कैंसिल बटन भी दिख रहा है। इस कैंसिल बटन के साथ आप कहीं पर भी, आप बीच में कहीं पर भी आप टोस्ट को कैंसिल कर सकते हो। और ये जो पॉपअप है, ये बहुत ही मतलब फ्लेक्सिबल है, एकदम फ्लेक्सिबल दिख रहा है आपको। इसको यूज़ करना बहुत ही इजी है, इसको मतलब हैंडल करना बहुत ही इजी है। और ये टोस्ट ख़त्म होने के बाद ये पॉपअप ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। ये पॉपअप ऑटोमेटिकली डिस्चार्ज होके रह जाएगा। सो ये टोस्टर के साथ आप 2 स्लाइस टोस्ट बहुत इजीली विदिन 1 और 2 मिनट्स के अंदर आप बना सकते हो अपने लिए। और अगर आप रेगुलर यूज़ के लिए एक टोस्टर खरीदने के लिए सोच रहे हो, पिजन का टोस्टर एकदम परफेक्ट है। पर अगर आप चाहो तो कुछ और टोस्टर भी खरीद सकते हो। मैंने इसको छोड़ के और भी टॉप 5 बेस्ट टोस्टर का लिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दिया, आप चाहो तो उसी लिंक पर जाके और बाकी का जो टोस्टर है वो भी चेक कर सकते हो। पर मेरे हिसाब से पिजन का जो ये टोस्टर है बहुत ही अच्छा है रेगुलर यूज़ के लिए। इसको मेंटेन करना, इसको यूज़ करना बहुत ही ईजी है, कोई भी बहुत ही यूज़र फ्रेंडली है, कोई भी इसको बहुत ईजिली यूज़ कर सकते हैं। और ये एकदम लाइट वेट है, एकदम लाइट वेट है। इसको मतलब इसको आप कहीं पर भी लेकर जा सकते हो। तो इसको कैरी करना बहुत ही इजी है, बहुत ही हैंडी है ये। और इसका जो प्लास्टिक का ऊपर का जो प्लास्टिक का मटेरियल है वो भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। इसका क्वालिटी भी बहुत ही अच्छा है। पिजन बहुत ही वेल नोन एक ब्रांड है। सो इसका जो क्वालिटी होता है वो भी अच्छा ही है, रेगुलर यूज़ के लिए एकदम परफेक्ट है। और इसका प्राइस भी ज़्यादा नहीं है, 1500 रुपीज़ है। और अमेज़ोन पे बहुत सारे ऑफ़र्स भी चलते हैं, अगर उस ऑफ़र्स में आप ले लो तो आपको इसके ऊपर कुछ ऑफ़र भी दिखने को मिल जाएगा। तो चलिए आप देखते हैं यहाँ पर 2 स्लाइस रख के कि टोस्ट इसके साथ कैसे बनते हैं। तो पहले यहाँ पर देखो 2 सिक्योरिटी सील है। इसको ओपन करके, इसको ओपन कर रही हूँ मैं। पहले इसको आपको पहले ओपन करना पड़ेगा, ये 2 सिक्योरिटी सील को। अभी मैं ब्रेड का 2 स्लाइस यहाँ पर डाल रही हूँ। और यहाँ पर जो ब्राउनिंग कंट्रोल नॉब है, इसको मैं 4 पर सिलेक्ट करके रखी हूँ। और अभी ये जो पॉपअप है इसको मैंने दबा दिया। सो दिखते हैं कितना टाइम लगता है। यहाँ पर देखो इंडिकेटर शो हो रहा है रेड कलर का। और अब अगर बीच में इसको कैंसिल करना चाहोगे तो ये बटन को आप प्रेस कर सकते हो, ये कैंसिल बटन है। पर मैं यहाँ पर कैंसिल नहीं करूँगी, देखूँगी पूरा ये कैसे बनते हैं। तो कुछ देर वेट कर लेते हैं यहाँ पर।
सो ये आ गया आपका 2 गर्मा गर्म टोस्ट। अब मैं इसको, ओ बहुत ही हॉट है ये। अभी मैं देखती हूँ 4 ब्राउनिंग, अभी ये कैसे क्रिस्पी बना ये मैं आपको दिखाती हूँ। ओह ये तो बहुत ही क्रिस्पी बन रहा है। सो गाइस ये बनने में तो 1 मिनट भी नहीं लगा, बहुत जल्दी बन गया और एकदम क्रिस्पी जैसे बना। 1 कप चाय के साथ ऐसे एक क्रिस्पी टोस्ट हो जाए तो चाय का टाइम जो है वो पूरा एकदम जम जाएगा। सो गाइस ये पिजन टोस्टर के साथ आप बहुत इजीली विद इन 1 मिनट के अंदर आप अच्छे से 2 स्लाइस क्रिस्पी टोस्ट बना सकते हो। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पर।